अगर तुम पहली बार अकेले रह रहे हो और तुम्हें वॉशिंग मशीन यूज़ करनी बिल्कुल भी नहीं आती है, डोंट वरी, आई गॉट यू। देखो, पीजी हो, हॉस्टल, फ्लैट, इन सभी में तुम्हें यूजुअली सेमी ऑटोमेटिक मशीन ही मिलेगी, तो ध्यान से समझना। सबसे पहले आता है ये वॉश टब। ये मेन कंपार्टमेंट होता है जहाँ कपड़े प्लस डिटर्जेंट डाल के तुम वॉश करते हो। फिर है स्पिन टब। ये छोटा वाला साइड में होता है जहाँ कपड़ों का पानी निकालते हैं ड्राई करने के लिए। फिर आता है कंट्रोल पैनल। ये सबसे कॉम्प्लिकेटेड होता है, इसलिए ध्यान से समझना। यहाँ पे दो मेन टाइमर्स होते हैं, वॉश टाइमर एंड स्पिन टाइमर। वॉश टाइमर कपड़े कितनी देर में धुलेंगे, जो यूजुअली 10 to 15 मिनट्स इनफ होता है। दूसरा है स्पिन टाइमर कि कितनी देर में पानी निकालना है, विच इज 5 to 7 मिनट इनफ। बाकी नॉब घुमाओ और मशीन काम करना स्टार्ट कर देगी। फिर आता है ड्रेन पाइप। ये पाइप डर्टी पानी बाहर निकालने के लिए होता है, और वॉश के बाद इस पाइप को नीचे रख दो, पूरा पानी ऑटोमेटिकली बाहर आ जाएगा। और लास्ट में फिर फ्रेश पानी भर के डाल के रिंस कर दो।